दोस्तों, ये लड़का यहाँ काम कर रहा होता है, तभी इसको करोड़ों रुपए का हीरा मिलता है। तभी यहाँ इसका मालिक आ जाता है, तो ये लड़का हीरा छुपा लेता है। फिर इसका मालिक यहाँ से चला जाता है। फिर यह लड़का इन दोनों को बुलाकर कहता है, मुझे एक कीमती चीज मिली है। तो यह लड़का इनको वह हीरा दिखाता है। तो ये लड़का कहता है, इसकी कीमत लाखों में होगी। फिर ये लड़का अपने दोस्त को फोन करके बुला लेता है और इसका दोस्त हीरे को चेक करता है और कहता है इसकी कीमत 50 लाख रुपए है। तो ये लड़का हीरे को बेचने से मना कर देता है। तो ये लड़का कहता है, अगर मेरा हिस्सा मुझे नहीं मिला तो मैं तुझे झूठे इल्जाम में फंसा दूंगा। फिर भी यह लड़का मना कर देता है। अब इस लड़के के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। असल में यह लड़का ही मालिक होता है और इन दोनों को काम से निकाल देता है।